الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكر الغافلون حضرات سامعین بزرگ اور دوستو رمضان مبارک کا عظیم مقدس مہینہ اختتام کو پہنچ رہا ہے اس مہینے میں کس نے کیا کیا کس نے کیا کھویا کس نے کیا پایا ہر انسان کو اپنے بارے میں اس کا احساس ہے اور ہونا چاہیے اتنا تو طے شدہ ہے کہ اللہ کے فضل سے کرم سے کہ اس رمضان مبارک کے مہینے میں ہر بندے کی زندگی میں کچھ نہ کچھ تبدیلی آئی کچھ نہ کچھ تبدیلی آئی شاید کوئی ایسا ہو بالکل خدا نخواستہ محروم ہی جس نے رمضان مبارک کا کوئی اثر نہ لیا ہو ورنہ عموماً رمضان مبارک کا کچھ نہ کچھ اثر ہر بندے نے لیا ہے اور ہر انسان کی رمضان کے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلی ہوئی ہے اب جو ہماری ذمہ داری ہے وہ یہ کہ ہمارے اندر جو تبدیلی آئی ہے ہم خدا نہ خواستہ کہیں عید کا چاند نظر آتے ہی بالکل الٹے پاؤں نہ جائیں اور ایسا بہت دیکھا جاتا ہے فجر کی نماز ماشاءاللہ رمضان مبارک میں ہر جگہ اچھا خاصا مجمع ہوتا ہے لیکن جہاں عید کا چاند نظر آیا تو شاید ایک تہائی تو غائب ہوتے ہی حالانکہ عید کا دن ہے خوشی کا دن ہے عید کے دن سویرے جاگنا خود ایک سنت ہے بلکہ عید کی رات میں جاگنے کی فضیلت ہے امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے عید کی راتوں کو عبادت میں گزارا من احیا لیلۃ العید جس نے عید کی راتوں کو بیدار رکھا زندہ رکھا عبادت سے آباد رکھا جس دن سارے دل مردہ ہوں گے اس کا دل نہیں مرے گا لیکن ہمارا معاملہ کیا ہوتا ہے عید کے دن بعض مرتبہ فجر کی نماز بھی غائب
इसलिए इस वक्त मुख्तसर चंद गुजारिशात हैं। एक ये कि रमजान मुबारक की बरकत से जो हमारे अंदर तब्दीली आई है, आमाल में इजाफे के एतबार से, और कुछ ऐसे आमाल जो हम रमजान से पहले नहीं करते थे, रमजान मुबारक की बरकत से वो आमाल हमारी जिंदगी में आ गए। उन आमाल को न सिर्फ बरकरार रखने की जरूरत है बल्कि बढ़ाने की जरूरत है। जैसे दुनिया कोई सरमाया हमको हासिल हो जाता है, हम उस सरमाए को सिर्फ महफूज ही नहीं रखते बल्कि दिन ब दिन उस सरमाए को बढ़ाने की फिक्र करते हैं। हालांकि दुनियावी सरमाए सब के सब फानी। कुरान ने इरशाद फरमाया कि बल तू सिरून अल हयात दुनिया, तुम तो दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो। वल आखिरतु खैरुन व अबका, हालांकि आखिरत और आखिरत की जिंदगी इस दुनियावी जिंदगी और दुनियावी सरमाए के मुकाबले में बहुत ही ज्यादा बेहतर। कितनी बेहतर! इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसालों के जरिए अपनी उम्मत को समझाया, फरमाया दुनिया की हकीकत आखिरत के मुकाबले में ऐसी है जैसे कोई इंसान अपनी उंगली समंदर में डुबो दे और समंदर में डुबोने के बाद उसको निकाले, फल यंजुर बिमा यर्ज, उसको चाहिए कि वो देखे वो समंदर में उंगली डुबोकर क्या लेकर आया। इन्हें जरा सा पानी का एक कतरा लग गया तो जो निस्बत इस उंगली पे लगे हुए कतरे की समंदर के साथ है, वही निस्बत दुनिया की किसके मुकाबले में है? आखिरत के मुकाबले। आखिरत समंदर है और उसके मुकाबले में दुनिया वो कतरा है। तो जब दुनिया के लिए इतनी फिक्र है तो आखिरत, वल आखिरत खैरुन, बेहतर है, और उससे बड़ी खूब बेहतरी उसमें यह है कि वह अबका, वो हमेशा बाकी रहने वाली। इसलिए एक गुजारिश तो यह है कि जो कुछ सरमाया आमाल के एतबार से तकवे के, और याद रखिए वल्लाह मुसलमान के लिए सरमाया ईमान है, मुसलमान के लिए सरमाया आमाल है, मुसलमान के लिए अजीम सरमाया ईमान के बाद तकवा और परहेजगारी है, गुनाहों से बचना। आखिरत में अल्लाह की यहां मुअज्जज होने का मदार इन अकरमकुम इंदल्लाही अत्काकुम, तकवे पर। और रमजान मुबारक का मकसद ही कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अललजीन मिन कबलिकुम लअल्लकुम तत्तकून, रमजान का मकसद ही तकवा। इसलिए खुद भी और अपने घर वालों को भी ये बात समझाएं कि रमजान मुबारक के अंदर जो हमारी जिंदगी में तब्दीली आई है और हम कुछ न कुछ आगे बढ़े हैं अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, कहीं ऐसा न हो कि खुदा न खास्ता ईद का चांद नजर आते ही उल्टे पांव वापस जाएं। दूसरी ये दो दिन है, अभी आज 27 का है, 28 और 29, 30 के बारे में यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता। इन दो दिनों को बहुत ज्यादा गनीमत जान ले, बहुत ज्यादा गनीमत जान ले, और गुज़िश्ता रमजान इन अय्याम में जो खामियां हमारे अंदर रह गई और यकीन रह गई होंगी, अल्लाह से रो रो के गिड़गिड़ा के अपनी खामियों की माफी मांगे, और इन दो दिनों की बहुत ज्यादा कदर करें, इन दो रातों की बहुत ज्यादा कदर करें। जबकि हमारे यहां मामला क्या होता है, बाज तो कल ही से नहीं तो परसों का पूरा दिन हमारा बाजार में गुजरेगा, गोश्त खरीदने में और न मालूम किन किन चीजों के खरीदने में। यानी इतना कीमती दिन रमजान मुबारक का और अखीर वाला दिन। अब पता नहीं उसके बाद कोई दिन रमजान का नसीब होगा भी कि नहीं, इसको सिर्फ खरीदारी में खत्म करना ये खसारे वाला काम। ठीक है, आपकी जरूरियात है, मुख्तसर सी खरीदिए। ईद मनाने का दारोमदार मुख्तलिफ किस्म के पकवानों पर नहीं,
आलीशान कब्रों पर नहीं, असल ईद तो उस खुशनसीब बंदे के लिए है जिसने रमजान मुबारक की कदर की और इस अजीम मुकद्दर मुकद्दस महीने में अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी करवाई। उस खुशनसीब बंदे को अगर ईद के दिन खाने को भी ना मिले फिर भी वल्ला ईद असल में उसी की है, और जिसने रमजान मुबारक की कदर न की, पकवानों से तरह तरह के और आलीशान लिबास से हकीकत में भी ईद नहीं। ठीक है ईद खुशी का दिन है, लेकिन खुशी का यह मतलब नहीं कि हम शरीयत को पामाल करें। और होता है, मुझे याद है कई साल पहले मैं ईद के दूसरे दिन गया बांडीपोरा, अल अमान अल हफीज, जवान बेटियां जवान बच्चे सड़कों पर आवारा, कितने बेगैरत हैं वो घर के बड़े, कितने बेगैरत हैं वो बच्चियों के वालिदैन जिनकी बेटियां ईद के दिन पार्कों में होती हैं और गैर महरम लड़कों के साथ गपशप मनाती। कितने खसारे वाले नौजवान हैं वो कि रमजान की तो किसी ने किसी ने किसी ने किसी हद तक कदर की, लेकिन ईद का चांद देखते ही और पार्कों में जाए, और बाज मरतबा वहां नशावर चीजों का हत्ता की शराब, अल्लाह बचाए, जिसको उम्मुल खबाइस कहा गया है, शराब नोशी तक की भी नौबतें आ जाती। मुझे याद है एक दोस्त ने कई साल पहले बतलाया कि वहां जो शराब की दुकानें हैं ईद के दिन जवानों की लंबी कतार है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जब एक मुसलमान नौजवान का यह हाल, एक मुसलमान बेटी का यह हाल है, तो दूसरे हमारे जरिए क्या सबक हासिल करेंगे? मुसलमान जवान के लिए और इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उम्मती के लिए रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया है कि लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। पैगंबर की जिंदगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा का हम पर एहसान है, उन्होंने इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम और मुकद्दस जिंदगी के हर पहलू को हमारे सामने महफूज रखा। आपकी एक एक अदा को रमजान मुबारक की रातों की कैफियत को खुशी और गमी के मौके पर इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम का तर्ज अमल क्या रहा, हर उम्मती के लिए नमूना मौजूद रखा। लेकिन हम मस्त हैं अपनी दुनिया के बनाने में, हम मस्त हैं ऐश परस्ती में। खुशनसीब है वो वालिदैन, मुबारकबादी के लायक है वो वालिदैन जिनको अपने बच्चों की फिक्र उनकी दुनिया से ज्यादा उनकी आखिरत की है, उनकी दुनियावी तालीम से ज्यादा उनकी दीनी तालीम की है। मैं यह नहीं कहता कि दुनियावी तालीम न पढ़ाए, जरूर पढ़ाए, अपने बच्चों के रोजगार की सबील जायज तरीके पर जरूर करें, लेकिन उनके दीन की और उनकी फिक्र आखिरत की फिक्र को अव्वल तरजीह दें, अव्वल तरजीह। तो मैं अर्ज कर रहा था, अब ईद का चांद नजर आते ही यूं ही सरकश शयातीन आजाद हो गए। चांद नजर आते ही शैतान अपना तसल्लुत जमाना फिर से शुरू करते, और कैसे पता लगेगा कि हम पर शैतान फिर मुसल्लत हो गया?
वो ऐसे ही पता चलेगा कि जिस तरह हम रमजान से पहले थे हम फिर उल्टे पाओगे। अब वो नमाज की वो पाबंदी नहीं, और जिन गंदे ताल्लुकात के अंदर मुबतला थे रमजान की मुबारक रमजान मुबारक की बरकत से, अल्लाह के फजल से वो गंदे ताल्लुकात छूट गए। कहीं ऐसा ना हो खुदा ना खास्ता फिर उन गंदे ताल्लुकात में मुबतला हो जाए। याद रखिए मेरी और आपकी हर नक्ल हरकत नोट की जा रही है रब्बुल आलमीन की तरफ से। कुरान में है वो कुल इंसान अल्ज़मनाहू ताइरहू फी उनुकी, इसका खुलासा ये बयान किया गया कि इंसान की किताब उसके गले का गोए का हार बनी हुई है, लगे हुए हैं फरिश्ते हर नकल हरकत हर जायज और नाजायज काम को लिखते जा रहे हैं, और अनकरी वक्त आएगा वो नुखरजु लहू यौमल कियामत किताबें यलकाहू मंशूरा, हम उनकी किताब को निकालेंगे इस हाल में कि वो उनके सामने खुली हुई होगी और कहा जाएगा इकरा किताब, पढ़ ले अपनी किताब, पढ़ ले अपनी किताब। कितने खुशनसीब हैं वो बंदे, अल्लाह हमको उन्हीं में शामिल फरमाए जो अपनी किताब किताबी जिंदगी के बारे में बहुत मोहतात रहते थे, कोशिश करते थे कि हमारी किताबी जिंदगी में कोई जुर्म लिखा न जाए, और जहां कोई गलती कोताही गुना बशरत की दिया बिना पर हो गया फौरन तौबा की। उसका नतीजा क्या होगा? कुरान ने फरमाया फअम्मा मन ऊतिये किताबहू बियमीन फयकूल हा उमुकरऊ किताबिया, जहां किताबी जिंदगी दाएं हाथ में मिल गई बस हर एक को दिखलाते फिर रहे हैं, फयकूल हा उमुकरऊ किताबिया, लो भाई पढ़ लो मेरी किताबी जिंदगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह हमको भी उनमें शामिल फरमाए। और इसकी वजह क्या है? कुरान ने कहा वो बंदा कहेगा कि इन्नी ज़नन्तु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया, मैं इस यकीन के साथ जिंदगी गुजारता था कि मैं जो भी कुछ कर रहा हूं ये सब का सब मेरे सामने आने वाला है और मेरा इसके साथ सामना होगा, मोहताज जिंदगी गुजार रहा था। और उसके बरक्स वो इंसान वो मर्द वो औरतें वो जवान बच्चे हमारी बेटियां जो खुदा न खास्ता आजाद जिंदगी गुजार रहे हैं, रात दिन आवारगी की जिंदगी गुजार रहे हैं, जो ही किताबी जिंदगी हाथ में मिल जाएगी वो अम्मा मन उतनी किताब हो भी शिमाल बाएं हाथ में तो दिखलाएगा दूसरों को, फयकूल या लैतनी लम उत किताबिया, काश कि मुझको ये किताबी जिंदगी दी ही न जाती। बुजुर्गों और दोस्तों, अगर आखिरत में जजा और सजा का मामला नहीं होता, हालांकि आखिरत में जजा और सजा का मामला यकीनी है और हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं, अगर नबी होता सिर्फ इतना होता कि जो कुछ हम कर रहे हैं दुनिया में वो बस हमारे सामने आने वाला है, हमारी किताबी जिंदगी हमारे वालिदैन के सामने, हमारे बीवी बच्चों के सामने, हमारे दोस्तों के सामने खोल कर पेश की जाएगी, इतना ही होता। जब भी एक ईमान वाले बंदे और ईमान वाली बंदी की हिम्मत नहीं होनी चाहिए थी कि वो कोई जुर्म करे, चिजाए के नेकियों के बदले में अबदी जिंदगी अबदी राहत अबदी सुकून अबदी इज्जत, और जराइम के बदले में बदतरीन सजा
ऐसी सजा जिसका इंसान दुनिया में तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इसलिए बहुत फूंक फूंक कर कदम रखने की जरूरत है, अपनी जिंदगियों में तब्दीली लाने की जरूरत है, अपनी जिंदगी गुजारने के तरीके को इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस तरीके के मुताबिक बनाने की और जिंदगी का कोई कदम उठाने से पहले पैगंबर करीम अलैहिस्सलाम के अजीम मुकद्दस नक्श कदम को तलाश करने की जरूरत है। यह दुनिया की चंद रोज जिंदगी बहरहाल गुजर जाएगी, खुशियों में गुजरे या गमियों में गुजरे, परेशानियों में गुजरे, मुसीबतों में गुजरे, खत्म हो जाएगी। अगर बेशुमार खुशियों में जिंदगी गुजरी लेकिन जिंदगी में दीन नहीं, तो हदीस में आता है जहन्नम में एक गोता खाते ही जब पूछा जाएगा कि कभी कोई खुशी देखी, हदीस में आता है कसम खाकर कहेगा कि वल्लाह कभी कोई खुशी नहीं देखी, हालांकि हमेशा बजायर खुशियां ही देखी होंगी दुनिया में। और दीन पर चलकर मान लीजिए दुनिया में मुसीबतें ही देखी हूं, जन्नत में जाते ही सवाल के जवाब में कसम खाकर कहेगा कि वल्लाह कभी कोई मुसीबत कोई गम नहीं देखा। और याद रखिए हकीकी सुकून, हकीकी इत्मीनान, खुशियों की जिंदगी वो ईमान और आमाल सालेह के साथ वाबस्ता है, वो अल्लाह की याद के साथ वाबस्ता है। कुरान का फरमान है, अल्लाह का फरमान है, मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन अव उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। जिस किसी ने भी अच्छे आमाल किए, मर्द हो या औरत, बशर्ते कि ईमान वाले हों, जरूर भी जरूर हम उनको दुनिया में ही हयात तय्यबा पाकीजा जिंदगी पुरलुत्फ जिंदगी अता करेंगे। और फरमाया अल्लज़ीना आमनू तत्मइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, जो ईमान वाले हैं उनके दिलों को इत्मीनान होता है, मुतमईन होते हैं उनके दिल अल्लाह की याद से। फिर फरमाते हैं अला सरदार याद रखो बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह की याद ही से दिलों को इत्मीनान। माल दौलत इज्जत शोहरत इस पर इत्मीनान और सुकून कल्बी का मदार नहीं, सुकून कल्बी का मदार अल्लाह की फरमा बरदारी और अल्लाह की याद में रखा हुआ। और उसके बरकस मुजरिमाना जिंदगी गुजारने पर आखिरत में जो कुछ है वो तो है, दुनिया में क्या होगा। फरमाया वमन आरज अन ज़िक्री, जिसने एराज किया मुख फेरा मेरे मेरी याद से, मेरे हुक्म को पामाल करता रहा, नफ्स शैतान की पैरवी में अपनी जिंदगी गुजारी, मन आरज अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका, यकीनन उसके लिए बेचैनी की जिंदगी दुनिया में और आखिरत में। फरमाया वह नहशुरहू यौमल क़ियामति आमा, कयामत के दिन हम उसको अंधा बनाकर उठाएंगे, अंधा बनाकर कहेगा क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी आमा, परवरदिगार मुझे अंधा बनाकर क्यों उठाया, वक़द कुंतु बसीरा, मैं तो बीना था। अल्लाह फरमाएंगे जल्ला शान कज़ालिका अततका आयातुना फनसीता, इसी तरह दुनिया में तेरे पास मेरी आयात आई थी, मेरे अहकाम आए थे, फनसीता तूने उनको दुनिया में भुला दिया, फकज़ालिका अल्यौम तुंसा, इसी तरह तुझे आज भुला दिया जाए। और जिसको अल्लाह आखिरत में भुला दे वल्ला सुम्मा वल्ला, उसको कोई याद रखने वाला नहीं। अंबिया की शफात बरहक,
लेकिन जिसको अल्लाह भुला दे उसके लिए कोई नहीं। इसलिए ये जुमे का, इस रमजान मुबारक का आखिरी जुमा है, अल्लाह ही बेहतर जानता है आइंदा रमजान मुबारक में किसको जुमा पढ़ना नसीब होता है किसको नहीं होता, अल्लाह ही बेहतर जानता है। इसलिए आज मस्जिद से ये अहद करके उठेंगे इंशाअल्लाह कि अपनी और अपने अहलो अयाल की आखरत की फिक्र, दीन की फिक्र, उसको हम मुकद्दम रखेंगे। मैं ये नहीं कह रहा था अपने बच्चों की दुनिया की फिक्र न करें, वो हमारी जिम्मेदारी है अपने अहलो अयाल के बारे में फिक्र करना, उनके लिए खाने पीने और दीगर जरूरियात का बंदोबस्त करना, वो हमारी जिम्मेदारी है। और अगर अच्छे जज्बे के साथ अपनी जरूरियात और अपने अहलो अयाल की जरूरियात को पूरा करने के लिए हलाल कमाया, ये भी आखिरत में सुरखरुई का जरिया बनेगा। लेकिन बहरहाल ये जरूरत, लेकिन असल चीज जो है वो दीन और आखिरत, दीन और आखिरत। इसलिए आज ये अहद करके उठिए कि इंशाअल्लाह हम अपने घर वालों की कम से कम एक तो उम्मीद फिक्र करनी है, हर ईमान बल्कि पूरी इंसानियत के लिए ईमान वाला बंदा फिक्रमंद होना चाहिए, हमारी मन से भी जिम्मेदारी है। मैंने कल भी कहा था कि दो काम हमारे अहम हैं, एक तो अल्लाह की इबादत और दूसरे इंसानियत की नफर आसानी, इंसानियत की खैर खाही। कुन तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नार, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुमको लोगों की हमदर्दी खैर खाही के लिए पैदा किया गया, तो सारी इंसानियत की खैर खाही, सारी इंसानियत को भलाइयों की तरफ लाना हमारे हमारा मनसब है, हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन अल अहम फल अहम के जाबते के मुताबिक सबसे पहली जिम्मेदारी अपनी जात की, उसके बाद अपने घर वालों की, और उसके बाद अल अकरब फल अकरब। अल्लाह ताला इन मुंतशर बातों को मेरे लिए भी आप हजरात के लिए भी मुफीद कार आमद बनाए। अल्लाह ताला हमारी और पूरी उम्मत के रोज़ों को कबूल फरमाए, क़याम को कबूल फरमाए, इबादात को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला अब सरकश शयातीन के तसल्लुस से मेरी आपकी हम सब के घर वालों और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला पूरी इंसानियत को अमन और सलामती वाले रास्ते पे चलाए, अमन और सलामती का गहवारा पूरे आलम को बना दे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।